बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एवरीबॉडी। मेरा नाम हारून है और आप देख रहे हैं पाकिस्तान एशियन फूड। आज की रेसिपी जो मैं आपसे शेयर करने जा रहा हूँ इसका नाम है बट कढ़ाई। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बट कढ़ाई की प्रिपरेशन के लिए हमें चाहिए 4 मीडियम साइज ऑनियन जिसको हमने काट लिया है, 3 टमाटर्स जिसको हमने काट लिया है सेंटर में से, हाफ चिकन जिसका वेट ऑलमोस्ट 800 ग्राम्स है, 20 ग्राम जिंजर जिसको हमने इस शेप में काट लेना है, 10 ग्राम्स ग्रीन चिली जिसको हमने इस शेप में काट लेना है, हाफ गार्लिक जिसको हमने साफ कर लेना है इस तरह से, 1 टीस्पून रेड चिली, 1 टीस्पून सॉल्ट। सबसे पहले हमने ऑनियंस, टमाटर्स, गार्लिक और स्पाइसेस को प्रेशर कुकर के अंदर 15 मिनट का प्रेशर देना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गार्लिक, रेड चिली, सॉल्ट और इसके अंदर 1 गिलास पानी का डाल देना है और इसे एक दफा मिक्स कर देना। प्रेशर जो है हमारा 15 मिनट का कंप्लीट हो चुका है। अब हम इससे टमाटर्स के जो कवर्स हैं वो निकाल लेंगे। अब हम प्रेशर कुकर के अंदर चिकन को ऐड कर देंगे और 3 मिनट का प्रेशर दे देंगे। प्रेशर कुकर से हमने चिकन को कढ़ाई के अंदर शिफ्ट कर दिया है। अब हम इसका पानी ड्राई करेंगे। अब हमने इस लेवल पे आके 30 ग्राम बटर को ऐड कर देना है। अब हमने इस चिकन के अंदर 100 ml ऑयल को ऐड कर देना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और इसे मिक्स कर देना। हमने चिकन को अच्छी तरह से भूनना है। हमने मसाले उस वक्त तक ऐड नहीं करने जब तक हमारा ऑयल जो है वो निकलना है। अब हमने इस लेवल पे आके 1 टीस्पून चिली फ्लेक्स को ऐड कर देना है। 1 टीस्पून धनिया पाउडर, 1 टीस्पून ब्लैक पेपर, 1 टीस्पून गरम मसाला, अब हमने इस लेवल पे आके 50 ग्राम्स योगर्ट को ऐड कर देना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और इसे मिक्स कर देना है। अब हमने इसके अंदर ग्रीन चिलीज को ऐड कर देना है और जिंजर को भी ऐड कर देना है और इसे मिक्स कर देना है। अब हम इसके अंदर ग्रीन धनिया को ऐड कर देंगे और एक दफे से मिक्स कर देंगे। ऑलमोस्ट डन। अब मैं आपको इसे सर्व करके दिखाता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी लाहौर की मशहूर बट कढ़ाई जो है वो रेडी हो चुकी है। अब मैं आपको इसे खा के बताता हूँ ये कैसे बनी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गाइस इसका चिकन चेक करें, बहुत ही जूसी, बहुत ही मज़ेदार बना है, बहुत ही सॉफ्ट है और बहुत ही अच्छा टेस्ट जो है बट कढ़ाई का आ रहा है। ब्यूटीफुल, अमेजिंग।
तो मज़ा ही आ गया बट करी खाने का। गाइस ये बट करी बहुत ही लजीज, बहुत ही मज़ेदार बनी है, इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। गाइस आई होप आज की आपको बट कढ़ाई की रेसिपी काफ़ी पसंद आई होगी। सो इस मेरी वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर लाइक सब्सक्राइब करें और कमेंट्स में भी आप मुझे बताएं कि आपको मेरी रेसिपीज कैसी लग रही हैं। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मिलते हैं अगली वीडियो में। टिल देन अल्लाह हाफिज़।